So I was telling you about telescopes that day. There are two types of telescopes. Who will tell me? Mansi, name two types of telescopes. Yes, ma'am. What are two types of telescopes? Astronomical and terrestrial. No. These are both the types of one particular type of telescope. What are two main types of telescopes, first of all? पहले ये बताइए. Refracting and reflecting. Refracting and reflecting. तो ये जो आपने astronomical और terrestrial बताई, ये both are refracting type telescopes. ठीक है? तो मैं यही पूछ रही हूँ, refracting and reflecting. Refracting जिनमें दोनों lens use होते हैं, reflecting जिनमें एक जो है उनमें से mirror use होता है. Objective is a mirror. Okay, then I told you the names. Now we are going to do in this discuss in detail. ये microscope भी है हमारे syllabus में. Microscope, you know, you all have seen. What is a microscope? It's a device that can be used to see the details of nearby objects. And telescope is used to see the details of distant objects. Okay, now you tell me. These are two types of telescopes, microscopes, simple microscope and compound microscope. ये अगर आप apparatus देख के confused हो रहे हो, simple microscope is simply a magnifying glass. It's simply a convex lens. Okay, when the object is kept between focus and pole, you know, a virtual erect and magnified image it forms. In that position, a simple convex lens is called a magnifying glass, right? And this second figure, look at the second figure. This is a compound microscope. It has two convex lenses of short focal length. Both the lenses are of short focal length. You will come to know from the derivation why we prefer the focal convex lenses of short focal length for compound microscope. Because lesser will be the focal length of lens, more will be the magnifying power, more will be the capacity to magnify the objects. Okay? तो इसमें दो लेंसेज यूज होते हैं. वन इज कॉल्ड ऑब्जेक्टिव लेंस, थ्रू विच वी बिलो विच वी कीप द ऑब्जेक्ट, एंड अनदर इज कॉल्ड आईपीस और आईपीस लेंस, थ्रू विच वी सी द इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट. ठीक है, तो इसके दो लेंसेज होते हैं एंड यू ऑल हैव यूज्ड इन बायोलॉजी. ठीक है, बायो में आप लोग यूज करते हो इसको. सो वी आर टू फाइंड मैग्नीफाइंग पावर्स ऑफ बोथ द माइक्रोस्कोप्स. यू नो मैग्नीफाइंग पावर ऑफ simple microscope is about 10 times, right? But magnifying power of this compound microscope is up to 1000 times we can magnify the object. Okay, it produces 1000 times magnified image of the object, whereas simple microscope wo to ek simply magnifying glass hota hai, wo sirf 10 times approximately magnified image produce karta hai. Okay, so compound microscope is much better. Usually aap simple microscope use karte ho to see the magnified image, to read a page of paper when it is not clearly readable. Okay, but you use compound microscope to see the details of microorganisms, unki structure dekhne ke liye, aap plant cell animal cells ko dekhne ke liye use karte ho, bacteria ko dekhne ke liye compound microscope यूज करते हो, बिकॉज इट प्रोड्यूसेस मोर डिटेल्स ऑफ द ऑब्जेक्ट, राइट? इट प्रोड्यूसेस मच मैग्निफाइड इमेज. व्हाई दिस हैपेंस? बिकॉज देर आर टू लेंसेज यूज्ड. फर्स्ट ऑफ ऑल, वन लेंस मैग्निफाइज द इमेज एंड अनदर लेंस फर्दर मैग्निफाइज इट. सो डबल मैग्निफिकेशन इज प्रोड्यूस्ड इन केस ऑफ कंपाउंड लेंस बिकॉज ऑफ द यूज ऑफ टू लेंसेज देयर. इज दैट क्लियर? ठीक है. So we are going to now discuss a simple microscope and derive the formula for its magnifying power. ठीक है. Now simple microscope आपको मैंने बताया, एक convex lens को simple microscope कहते हैं.
So let us draw its ray diagram. When the object is kept between F and O, object is kept here. Let us name the object AB. So one ray which is parallel to the principal axis will pass through focus. This is focus, and another ray will pass through O. And you see the distance between them is increasing. So they are never going to meet in that direction. We produce them back to imagine the image formed here. So let us call the image formed A dash B dash. And you can see the nature of images virtual and erect. Virtual and erect images formed. ये रे डायग्राम तो आप लोग टेंथ में करते थे, वही है, ठीक है. नाउ हाउ डू वी डिराइव द मैग्नीफाइंग पावर ऑफ सिंपल माइक्रोस्कोप. इट इज डिफाइंड एज रेशियो ऑफ एंगल फॉर्म्ड बाय इमेज टू द एंगल फॉर्म्ड बाय ऑब्जेक्ट एट द आई व्हेन बोथ आर एट डी. डी क्या है? सपोज वी आर लुकिंग एट द इमेज हियर, तो जिस डिस्टेंस पे इमेज बनी है वो है डी. D is what? 25 centimeter. You know that. Least distance of distinct vision. D is 25 centimeter. Least distance of distinct vision. Minimum distance at which an object should be held to look at it clearly. ठीक है? तो अब ये हमारी definition क्या है? पहले वो लिखिए. Magnifying power of simple microscope is the ratio of angle formed by image. It is the ratio of angle formed by image to the angle formed by object at the eye. It is the ratio of angle formed by image to the angle formed by object at the eye when both are at D. अब image तो आपको D पे दिख रही है, ठीक है? When both are at D, angle formed by image to the angle formed by object at the eye when both are at D. तो image तो आपको दिख रही है D पे बनी हुई, पर object तो D पे नहीं है ना, object तो यहाँ पे. तो what we will do, we will imagine the object DB dash temporarily shifted there. तो हम assume कर लेते हैं कि suppose ये DB dash AB के equal ही है ना, तो हम इसको temporarily यहाँ पे transfer कर देते हैं. अब ये DB dash हमारी object. So angle formed by image at the eye is beta and angle formed by object at the eye is ko alpha le lo. So ratio of these two angles, that is magnifying power. Are you getting? Yahan tak kisi ko doubt hai to pooch sakte ho, kyunki hum definition ke according chal rahe hain. If we are saying that beta is angle formed by image, we have drawn it, okay. That is at D, but हमारा object D पे नहीं था, तो हमने इसको temporarily यहाँ पे shift कर लिए, तो वो जो angle बना रहा है उसको हमने alpha बोल दिया. And ratio of tan beta to tan alpha, that is magnifying power of this simple microscope. So let us put in the values. How can we write tan beta? Tan beta को आप लिख सकते हो DB double dash over OB dash. No, tan beta ये रहा, ये बड़ा वाला triangle. A dash B dash over OB dash. And how can you write tan alpha? Tan alpha को आप कैसे लिख सकते हो? DB double dash over OB dash. अब ध्यान से देखो कि एक तो ये भी tan beta है, ये भी tan beta है. तो आप tan beta को AB over OB भी लिख सकते हो. So that's better. Let us write tan beta as AB over OB. Tan beta को हमने लिखा AB over OB और tan alpha को लिखा DB dash over OB dash. ठीक है? Now further, DB dash तो object ही है हमारी AB. So DB dash gets cancelled here. तो आपकी magnifying power आ गई OB dash over OB. Magnifying power will be OB dash over OB. अब OB dash तो आप देख रहे होगी ये D है और left side पे है तो minus D. What is OB? This is object distance. ठीक है? Object distance. तो वो भी left पे है तो minus U हो गया.
माइनस गेट्स कैंसल्ड. तो यहां तक देखिए मैग्नीफाइंग पावर आ गई डी ओवर यू. लेट अस कॉल इट इक्वेशन नंबर वन. सपोज दिस इज इक्वेशन नंबर वन. यहां तक देखिए इफ एनी स्टेप इज नॉट क्लियर यू कैन आस्क. देखो क्लियर है ये वाला स्टेप वरुण. वरुण क्लियर है? विदिशा, मानसी इज दर ओके? यस मैम. ओके चलिए अब ये d ओवर u, u पे तो हम रिलाई नहीं ना कर सकते. ये तो कोई फॉर्मूला नहीं हुआ, ये तो एक वेरिएबल है. अलग अलग पोजीशंस हो सकती हैं ऑब्जेक्ट की. तो हमें एक डेफिनेट फॉर्मूला डिराइव करना है. ठीक है तो हम अभी इस फॉर्मूला को मॉडिफाई करेंगे बाय यूजिंग लेंस फॉर्मूला. सो यूज लेंस फॉर्मूला. लेंस फॉर्मूला क्या है? वन ओवर f इज वन ओवर v माइनस वन ओवर u. Put in the values. आपकी values क्या है? U है आपका minus u और v है आपका minus v. और convex lens की focal length positive ही होती है. तो f को हम plus f put करेंगे. Put these values. What do we get? In lens formula, 1 over f is minus 1 over d minus minus plus 1 over u. ठीक है क्लियर. अब आपको चाहिए d by u. तो 1 by u आपका होगा 1 by f plus 1 by d. 1 by u लिख लिया यहां से. मल्टीप्लाई बोथ साइड्स बाय डी क्योंकि आपको डी बाय यू चाहिए. वी हैव गॉट वन बाय यू. तो मल्टीप्लाई बोथ साइड्स बाय यू डी. डी बाय यू इज डी बाय एफ प्लस डी बाय डी. डी बाय डी क्या होता है? वन. ठीक है डी बाय डी क्या हो गया? वन. सी द स्टेप. ठीक है दैट मीन्स फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन मैग्नीफाइंग पावर इज वन प्लस डी ओवर एफ. सो दिस इज द फॉर्मूला फॉर मैग्नीफाइंग पावर ऑफ सिंपल माइक्रोस्कोप. लो नोट कर लो वन प्लस डी ओवर एफ क्योंकि डी ओवर यू था ना इक्वेशन नंबर वन मैग्नीफाइंग पावर. वो हमने वहां से निकाल लिया डी ओवर एफ प्लस वन या वन प्लस डी ओवर एफ. तो ये देख लीजिए एक सिंपल डेरिवेशन है सिंपल माइक्रोस्कोप की मैग्नीफाइंग पावर. ये डेरिवेशन की प्रैक्टिस करनी है आपने लिख के. सो मैग्नीफाइंग पावर इज वन प्लस डी अपॉन एफ. कोई डाउट? अब इसका एक स्पेशल केस. स्पेशल केस अगर हमारी फाइनल इमेज इंफिनिटी पे बने तो रे डायग्राम तो बहुत इजीली आप बना सकते हो. फाइनल इमेज कन्वेक्स लेंस कब बनाता है इंफिनिटी पे? जब ये फोकस पे होती है ऑब्जेक्ट तब आपकी फाइनल इमेज इंफिनिटी पे बनती है ना? तभी बनती है ना. तो अब आप क्या करोगे कि ये जो आपने लेंस फॉर्मूला यूज किया था आपका v इंफिनिटी हो गया वहां पर. ठीक है आपका v इंफिनिटी हो गया. तो इन दिस डेरिवेशन आप v को क्या पुट करोगे? आप d नहीं इंफिनिटी पुट करोगे. तो ये d के प्लेस में यहाँ पे इंफिनिटी आ गया. वन ओवर इंफिनिटी तो जीरो होता है. तो आपका जो 1 बाई यू है दैट इज 1 बाई एफ होनी क्योंकि 1 बाई इंफिनिटी इज जीरो. मल्टीप्लाई बाय डी तो ये डी ओवर यू इज डी ओवर एफ. तो आपकी जो मैग्नीफाइंग पावर है दैट विल नॉट बी 1 प्लस डी ओवर एफ. इट विल बी ओनली डी ओवर एफ नाउ. ठीक है तो रिमेंबर मैग्नीफाइंग पावर ऑफ सिंपल माइक्रोस्कोप व्हेन फाइनल इमेज इज फॉर्मड एट डी will be only d by f.
And when the final image is formed at D, then the image is magnifying power is 1 plus D over F. तो पूरी डेरिवेशन देख लो दोनों केसेस, इफ द केसेस आर क्लियर टू यू. कोई डाउट है तो पूछ सकते हो. यस यस स्टूडेंट्स, इफ एनी डाउट इज देयर यू कैन आस्क. है कोई डाउट? नो डाउट्स? विदिशा कोई डाउट? Vidisha, any doubts? चलिए अब नेक्स्ट है इसके बाद कंपाउंड माइक्रोस्कोप. ये रब कर दूं मैं. नेक्स्ट है कंपाउंड माइक्रोस्कोप. तो हेडिंग दे दो कंपाउंड माइक्रोस्कोप. नाउ I have shown you the pictures of compound microscope. It has two lenses. अच्छा अब ये देखिए कि larger magnification के लिए focal length smaller होनी चाहिए simple microscope की भी, because the formula is inversely proportional to focal length. Magnification is 1 plus d over f, inversely proportional to focal length. So to have large magnifying power, focal length of lens should be small. So for a microscope, we always prefer a lens with smaller focal length, right? Compound microscope. So सबसे पहले first case बनाते हैं. When object final image is at B. Final image is formed at least distance of distinct vision or far point. ठीक है, इसको हम कहते हैं far point. So we have two lenses. This is objective lens, and this is slightly bigger eyepiece. ठीक है, देयर आर टू लेंसेज. वैसे तो दोनों की फोकल लेंथ स्मॉल है, बट हमारा आईपीस थोड़ा सा बिगर है एज कंपेयर टू ऑब्जेक्टिव लेंस. तो फर्स्ट ऑफ ऑल द ऑब्जेक्ट इज कैप बिटवीन एफ एंड टू एफ ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस. इट प्रोड्यूसेस रियल एंड मैग्निफाइड इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट. रियल एंड मैग्निफाइड इमेज, ये है फोकस ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस. फोकस ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस, लेट अस कॉल इट एफ ओ. अब सेकेंड लेंस इस तरह से रखते हैं. अब यहां पहले मार्क कर लेते हैं. दिस इज यू ओ, दिस इज वी ओ. ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इमेज डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस. यहां तक देख लो कोई डाउट है तो. नाउ आईपीस इज केप्ट इन सच अ वे that this image of first lens acts as object for this lens. ये second lens के लिए object serve करेगी. अब second lens इस तरह से रखते हैं कि ये जो object है इसके F और O के बीच में, तो इसका जो eyepiece का focus है वो यहाँ पे है suppose. So this object is between F and O of eyepiece. तो जब एक simple microscope अभी हमने पढ़ा है कि जिसमें ऑब्जेक्ट जब एफ और ओ के बीच में होती है तो इमेज कैसी बनती है, वर्चुअल इरेक्ट एंड मैग्नीफाइड एंड ऑन द सेम साइड ऑफ ऑब्जेक्ट. तो अब यहां पे वो सिंपल माइक्रोस्कोप वाला पार्ट बनेगा. एक बार मैग्नीफाइड इमेज प्रोड्यूस हो गई, अब ये फिर से ऑब्जेक्ट सर्व करेगी, एक बार और मैग्नीफाइड इमेज प्रोड्यूस होगी बाय द सेकेंड लेंस. सो डबल मैग्निफिकेशन इज प्रोड्यूस्ड इन दिस केस. अब इसकी ऑब्जेक्ट एफ और ओ के बीच में है तो इस साइड पे अब वर्चुअल इरेक्ट एंड मैग्नीफाइड इमेज बनेगी, बिल्कुल वैसे ही जैसे अभी हमने सिंपल माइक्रोस्कोप के लिए बनाया था. ठीक है, तो एक रे पैरेलल आ गई प्रिंसिपल एक्सिस से,
दूसरी ओ में से जा रही है, ठीक है, ये इसका फोकस है। और यहां से हम देख रहे हैं तो हेयर इमेजेस फॉर्म्ड समवेयर, सो फाइनल इमेजेस फॉर्म्ड हियर, तो इसी साइड पे इमेज बन गई। सो डू द प्रैक्टिस ऑफ रे डायग्राम एज वेल। तो ये फाइनल इमेज डी पर बनी, ठीक है, ये आईपीस की ऑब्जेक्ट डिस्टेंस थी यूई। तो वी हैव मार्क्ड ऑल द डिस्टेंसेस। वन थिंग मोर, डिस्टेंस बिटवीन ऑब्जेक्टिव एंड आईपीस लेंस इज कॉल्ड लेंथ ऑफ माइक्रोस्कोप ट्यूब। L is length of microscope tube, which is distance between two lenses. And in this case, you can see distance between two lenses is VO plus UE. Here, it is VO plus UE. हाँ जी, ray diagram यहाँ तक कोई doubt? Because after this, we are going to derive magnifying power of compound microscope. अब हम इसकी डेरिवेशन करने जा रहे हैं, तो अगर कोई डाउट है तो फर्स्ट यू कैन आस्क इन द रे डायग्राम। आपने जब रे डायग्राम बनाना है, दोनों लेंसेज के फोकस क्लियर होने चाहिए सेपरेटली, सभी के ऑब्जेक्ट और इमेज डिस्टेंस मार्क होने चाहिए, ठीक है। सो दिस इज फर्स्ट केस व्हेन फाइनल इमेज इज फॉर्मड एट डी 25 सेंटीमीटर। ओके, तो अब इसकी मैग्नीफाइंग पावर का भी फॉर्मूला वही है, रेशियो ऑफ एंगल फॉर्म्ड बाय इमेज टू द एंगल फॉर्म्ड बाय ऑब्जेक्ट एट द आई व्हेन बोथ आर एट डी। अगेन यू कैन सी द फाइनल इमेज इज फॉर्म्ड एट डी। पहले हम इनको नेम दे दें, ऑब्जेक्ट इज ए बी, इंटरमीडिएट इमेज इज ए डैश बी डैश, फाइनल इमेज इज ए डबल डैश बी डबल डैश, फाइनल इमेज इज ए डबल डैश बी डबल डैश, ये हमने नेम दे दिए पॉइंट्स को, ठीक है। अब आप अगेन यू कैन सी कि फाइनल इमेज पे तो डी पे है, पर हमारी ऑब्जेक्ट तो डी पे नहीं है, तो हम टेम्परेरी ऑब्जेक्ट को भी डी पे यहाँ पे शिफ्ट कर लेते हैं। तो डॉटेड ये जो है इसको हम मार्क करिए, डॉटेड यहाँ पे शिफ्ट कर लीजिए। सो दिस डी बी डैश इज ऑब्जेक्ट ए बी फॉर द टाइम बीइंग। तो हमने ऑब्जेक्ट को टेम्परेरली यहाँ पे शिफ्ट कर लिया। अब आपका ऑब्जेक्ट डी बी डबल डैश है, वो भी डी पे है, और आपकी इमेज ए डबल डैश बी डबल डैश वो भी डी पे। तो हमने ऑब्जेक्ट को यहाँ ट्रांसफर कर दिया, बट डोंट फॉरगेट डी बी डबल डैश इज ऑब्जेक्ट ए बी, डी बी डबल डैश इज आर ऑब्जेक्ट ए बी, वो आप लिख के रख सकते, ठीक है। सो एंगल फॉर्म्ड बाय इमेज वो है बी बीटा, और एंगल फॉर्म्ड बाय ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट जो हमारी डी बी डबल डैश है, दैट इज अल्फा। तो देखिए अल्फा एंड बीटा भी है मार्क, एंगल फॉर्म्ड बाय इमेज एंड ऑब्जेक्ट। देखो कोई डाउट है तो, सो नाउ आर स्टेटमेंट इज अप्रोप्रिएट, वही स्टेटमेंट है जो सिंपल माइक्रोस्कोप वाली थी। So magnifying power of compound microscope is the ratio of angle formed by image to the angle formed by object at the eye when both are at D. ठीक है, चलिए अब tan beta को क्या लिखेंगे, A double dash B double dash over O B double dash. And how can you write tan alpha? db double dash over o dash b double dash, db double dash over o dash b double dash, ठीक है, o dash b double dash cancel out, तो हमारा ये बच गया a double dash b double dash over db double dash, and what is db double dash, that is our object ab। हाँ जी, यहां तो कोई डाउट है, अगर मैग्निफिकेशन मैग्निफाइंग पावर इज ए डबल डैश बी डबल डैश ओवर ए बी। नाउ वी आर यूजिंग अ स्टेप इन बिटवीन, लेट अस मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बाय द साइज ऑफ इंटरमीडिएट इमेज,
ए डैश बी डैश से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देते हैं बाय द साइज ऑफ इंटरमीडिएट इमेज, उससे डिवाइड कर देते हैं. ओके लेट अस सी व्हाट डू वी गेट, और रीअरेंज करते हैं इनको. ए बी को उधर लिख देते हैं, ए डैश बी डैश को इधर लिख देते हैं, सी व्हाट डू वी गेट. ये स्टेप हो गया हमारा. ठीक है, इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो. अब टेंथ में आपने मैग्नीफिकेशन का, मैग्नीफाइंग पावर का एक सिंपल फॉर्मूला किया था, दैट मैग्नीफिकेशन इज आल्सो द रेशियो ऑफ साइज ऑफ इमेज टू द साइज ऑफ ऑब्जेक्ट, राइट. सो व्हाट इज ए डैश बी डैश ओवर ए बी, दिस इज द मैग्नीफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस, बिकॉज ए डैश बी डैश इज द साइज ऑफ इट्स इमेज एंड ए बी इज द साइज ऑफ इट ऑब्जेक्ट. सो आई विल राइट इट MO, magnification of objective lens. And same way, okay, and same way you will see that A double dash B double dash over A dash B dash is the magnification of eyepiece lens. This is the ratio of size of its image to the size of its object. So I'll write it M. Number. So first of all, note down one formula. Magnification can be written as product of magnifying powers of two lenses. So always remember, when we are having two coaxial lenses whose principal axis is the same, their magnifying powers are always multiplied. Okay? So keep this result in mind. बाकी की डेरिवेशन हम कल करेंगे. डोंट मिस दीज क्लासेस.